आप भी ऐसे नेक बार बार क्रैक करते हो? आई एम डॉक्टर अल्तमश कुरैशी एंड मैं आपको बताऊंगा कि आपके बॉडी के लिए अच्छा क्यों नहीं है। बार बार नेक क्रैक करने से द टिश्यूज हियर दे गेट स्टिफ और वहां पे टाइटनेस बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है। फिर आप थोड़ी देर क्रैक करते हो, फिर आपको थोड़ी देर अच्छा लगता है, बट ये चीज धीरे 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 करके आपको क्रॉनिक पेन में डाल देती है। मतलब 3 साल 6 साल ऐसे इतना लंबा पेन में पेशेंट चला जाता है। फिर हमारे लिए भी एज डॉक्टर्स, एज पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट, हमारे लिए मुश्किल होता है उसको ठीक करना। बट आप इस आदत को छोड़ दीजिए ताकि आपका स्पाइन हेल्दी रह पाए।